एक चिड़िया समुद्र तट पर रहा करती थी। वो छोटी मछली और कीड़ों को ही खाया करती थी, लेकिन उसने कभी बड़ी मछली को नहीं खाया था, लेकिन वो खाना चाहती थी। एक दिन वो एक बड़ी मछली पर झपट्टा मारी और उसे निगल गई। बड़ी मछली को निगलने के कारण उसका पेट फूल गया और दर्द करने लगा। देखते ही देखते पेट दर्द के कारण चिड़िया की मौत हो गई। और जब एक बाज ने उसको मरा हुआ देखा तो वो बोला, तुम इसी के लायक थी। आसमान में ऊंचाई पर उड़ने वाले पंछियों को समुद्र में खाना नहीं ढूंढना चाहिए। दोस्तों, लोग आपकी छोटी सी गलती के कारण आपको एक अलग ही पद दे देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। उन्हें तो बस अपने काम से ही मतलब रखना चाहिए, जैसे बाज को अपने काम से मतलब रखना चाहिए था, ना कि उस पंछी की मौत से।